हे ऊपर वाले, जब बारिश नहीं करना है तो आसमान में बादल काहे किए हैं? अरे मूर्ख, ये सब तुम इंसानों की गलती है, क्योंकि तुम इंसानों ने पूरे पर्यावरण के संतुलन को बिगाड़ कर रख दिया है। अब ये सब तुम इंसानों को भुगतना पड़ेगा। तो माफ कीजिए प्रभु, इसका कोई उपाय नहीं है। इसका सिर्फ एक ही उपाय है, पर्यावरण के संतुलन को बनाए रखो और पेड़ पौधों को बचाए रखो।